Hello dear student, open your phonics book. Today we will learn O sound blending with other letters. Okay. Sound of B, B. Sound of O, O. And it will make bo. Sound of H, H. Sound of O, O. And ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा हॉ. नेक्स्ट साउंड ऑफ एम, साउंड ऑफ ओ, एम और ओ मिलकर के साउंड देंगे मॉ, मॉ. ओके. साउंड ऑफ डी, ड. साउंड ऑफ ओ, और ये मिलकर के बन जाएगा डॉ. Sound of J, J. Sound of O, and it will make sound jaw, jaw. Sound of N, sound of O, and it will make sound no. Next letter is sound of S, sound of O, and it will make sound saw. Okay. Sound of F, F. Sound of O, and ये बन जाएगा fa, fa. Sound of K, K. Sound of O, and it will make sound ka. Sound of P, P. Sound of O, and ये बन जाएगा प. Sound of T, T. Sound of O, and ये sound बनेगा ट. Next letter is sound of G, G. Sound of O, and it will make go, go. Next letter, sound of L, L. Sound of O, and it will make la. Next letter is sound of R, R. Sound of O, and it will make ra. ओके स्टूडेंट, अब हम देखेंगे 3 लेटर्स को हम कैसे ब्लेंड करके, हम ओ को ब्लेंड करके इन 2 लेटर्स के बीच में ओ को ब्लेंड करके हम एक न्यू वर्ड बनाएंगे, एक न्यू साउंड बनाएंगे. लेट्स स्टार्ट. प, ओ, ठ. पॉट, पॉट. अ, प, मॉप, mop, mop. L, O, G, log, log. T, O, P, top, top. H, O, T, hot, hot. D, O, G, dog, dog. So dear student, now come to the page number 28. और यहाँ पर भी आपको ओ साउंड को ब्लेंड करके कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, आपको इन्हें रीड करना है एंड प्रैक्टिस करना है. ओके. पेज नंबर 29 इज ऑल्सो अबाउट साउंड ओ, ब्लेंडिंग साउंड ओ. ओके. आपको यहाँ भी इनको रीड करना है एंड प्रैक्टिस करना है. Now come to the page number 30. Missing letters. Write the missing letters. Read the words. Dear student, यहाँ आपको कुछ पिक्चर्स शो की गई हैं और आपको इन लेटर्स के बीच में मिसिंग जो लेटर है उसको फिल करना है. ओके. ये आपको साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ ओ, ये सब आपको साउंड ऑफ आई, साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ ई,
ये सब आपको प्रीवियस क्लासेस में हमने सिखाए हैं, तो उन्हीं को आप प्रैक्टिस करेंगे एंड यहाँ राइट करेंगे। ओके, हैव अ नाइस डे।